Hello guys, welcome back to the channel and my name is Aditi and today is I'll tell you the 22nd September and आज ऐसी बारिश हुई है लाइक अभी बज रहे हैं 6:30 और मैं आई थिंक मेट्रो पे थी 1 बजे एंड आई थिंक 12 बजे से यहाँ पे बारिश हो रही होगी एंड फ्रॉम 12 or 12:30 मे बी 12 बिकॉज 1 o'clock बहुत तेज़ बारिश थी एंड इट टेक्स टाइम इतना तेज़ पहुँचने के लिए एंड इट्स 6:30 तब से या उससे पहले से बारिश ही हो रही है। आई वेंट टू कॉलेज, आई केम बैक और 1 o'clock से मैं यहाँ अब तक बारिश ही देख रही हूँ। पूरी भीग गई थी, मेरा कुर्ता भीग गया, सब कुछ भीग गया था एंड थैंक गॉड आई वॉज नॉट वेयरिंग माई शूज़। सो लकी ऑन दैट पॉइंट एंड आई एम शॉक्ड। ये आई थिंक साल में 1-2 बार होता ही है कि सुबह से लेकर शाम तक बारिश हो रही हो। ये विंटर्स में भी हुआ है एक बार जब जनवरी के टाइम, तब भी होता है ये एंड आई एम शॉक्ड। ये एक्चुअली मैंने ऐसी बारिश आई थिंक लास्ट टाइम कब देखी होगी मुझे याद भी नहीं है। हाँ, आई रिमेंबर मैंने ये लास्ट टाइम देखी थी व्हेन आई वाज इन बोर्डिंग माउंट आबू में। आई यूज्ड टू स्टडी, सो देयर आई हैड सीन कि इतनी बारिश हो एंड विच इज़ नेवर द केस इन दिल्ली। सो देयर उधर क्या होता था कि पूरे 2 महीने ऐसी बारिश होती थी, लाइक कंटिन्यूसली रेनिंग लाइक एनीथिंग, वेरी वेरी हैवीली एंड 2 महीने आपको सन नहीं दिखता था। माउंट आबू वाले लोग समझ सकते हैं ये बात, वरना कोई नहीं समझेगा। जो गया होगा उसे पता होगा। बारिश के टाइम में आप वहाँ जा भी नहीं सकते हो, जैसे आप नॉर्थ ईस्ट नहीं जा सकते इस टाइम पे। तो आई थिंक 1 महीने बाद आप नॉर्थ ईस्ट जा सकते हो ईजीली। एंड टुडे आज का दिन ठीक था। एक दो मेरी 2 क्लास थी, 5th सेमेस्टर आज लॉ की, बट एक क्लास कैंसिल हो गया एंड आई वाज ऑन द हाफ वे। अब वापस कौन आएगा? एक लाइक अब आधा जा चुके हैं तो कर ही लेते हैं क्लास, तो मैं करके आ गई क्लास एंड हियर इज़ द रेन। जो बारिश हो रही कब से और बालकनी में भी बहुत सुंदर लग रहा था, लाइक वाओ दैट्स अमेजिंग। And what's the update for today? That's the update for today of 26 September 22nd. And or हाँ, I forgot to tell that my 5th semester has started. The final year finally has started. I'll be लास्ट वीक में कोर्ट भी गई थी काफ़ी बार। 1 week में कोर्ट गई थी just to have a glimpse of what happens in the court, and it was quite fun. I went to High Court, Patiala House Court, and CAT also. My dad is dealing with those courts का मैटर था एंड सुप्रीम कोर्ट में जाने को नहीं मिला बिकॉज दे डोंट अलाउ इंटर्न्स इन साइड, तो पास नहीं बनते। हाई कोर्ट वगैरह के बन गए थे, हाई कोर्ट पास ही चाहिए था, सिर्फ हाई कोर्ट में चाहिए नहीं पास। सो बाकी जगह इट वॉज फन थिंग, लाइक समझ नहीं आता है जब आप जाओ स्टार्टिंग में, बट इट्स ओके। आ गया था नेक्स्ट डे से थोड़ा बहुत, लाइक हाउ इज़ द प्रोसीजर, हाउ इज इट्स गोइंग ऑन, but it was all over a good experience and that's it. And I'll meet you guys tomorrow when I go to the college. Maybe it depends on the timetable which comes, the which let's see which classes are happening and according to that we'll be going there. So it's अंधेरा हो गया, मैं बात करते करते अंधेरा हो गया। वाओ यार, 3-4 मिनट हो गए मुझे बोलते बोलते एंड अंधेरा हो गया। मुझे बहुत सारा पढ़ना भी है। फाइनली इज़ नॉट टफ। एक लिस्ट दे दिया टीचर्स ने, मूड कोर्ट के वो पूरा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, सो यू हैव टू पूरा डायरी मेंटेन करना, सब कुछ करना। इट्स काइंड ऑफ it's the next day and it's raining even today, 23rd September, and it's amazing. Like ट्रैफिक जैम, पानी भरना, ये सब तो नॉर्मल है। हो गया होगा पक्का। गुड़गांव में तो लाइक द एम्प्लॉयज़ आर इवन सेड कि आप घर से काम कर लो, वर्क फ्रॉम होम। जस्ट शो यू द आउटसाइड व्यू। लाइक आई एम हैप्पी कि इट्स रेनिंग, बट जस्ट सी इट हैज़ बिकम टू मच लग रहा है कि नहीं लग रहा है, क्योंकि इतनी रेन 24 घंटे हो गए हैं। वाओ, इसके लिए वर्ड्स नहीं मेरे पास। दिल्ली में इतनी मैंने नहीं देखी कभी, नॉट पॉसिबल। चलो
आज तो मैं कॉलेज नहीं गई बिकॉज बारिश हो रही थी एंड एक ही क्लास थी सो नो यूज ऑफ गोइंग टू द कॉलेज। आई हैव हैड माई ब्रेकफास्ट, मेरी इंटरमीडिएट फास्टिंग भी टूट गई है। अभी भी बारिश हो रही है। मैं बारिश का अपडेट दे रही 4:30 हो गए एंड डैड ने ना, मैं भूल गई थी बताना, बहुत क्यूट सा गिफ्ट दिया। आया तो उनके लिए था, मुझे दे दिया ये सी यू इन कोट, इट्स रिटन, इट इज़ सो क्यूट। लाइक इट्स वेरी स्मॉल बट इट्स वेरी क्यूट। इनकी मुंडी भी हिलती है, टिंग टिंग, इधर अपने आप हिलती है ये। आई लव इट, इट इज़ सो क्यूट। सी माई फेस है इसका साइज, बहुत छोटा है ये। Just for my motivation, dad gave me this. So today is 24th September and it's raining like anything. It's dark outside, like pitch dark. Like not pitch dark I would say, but it's very dark. Just show you the, like can you see the light coming out? Like कैमरे में मैं पीछे से दिखाती हूँ, just see the darkness. I don't know कैमरे में नहीं आ रहा है बट बहुत डार्क है। इस तो मेरे रूम में भी देखो डार्क, लाइट हो गया बट लाइटनेस जो है वो कैमरा कर रहा है बट इट्स वेरी डार्क, इट इज डार्क। Delhi, it's raining like, I would say cats and dogs. Now I can say it's raining like cats and dogs, but anyways we'll manage with it. कौन सा मुझे जब बाहर जाना है, वैसे भी सैटरडे है। चलो बाय। हैप्पी नवरात्रि एंड जीवन। आज फर्स्ट डे है नवरात्रि का and it's quite good कि like winters are coming back. Quite sad also because I don't like winters at all. So आज सुबह का मौसम बहुत ही अच्छा था, like not that good, it's not raining. कल भी बारिश हो रही संडे को एंड थोड़ा फॉगी सा है आज, लिटिल बिट ऑफ फॉगी। सुबह तो बहुत ही फॉग थी, आई वॉज नॉट एबल टू सी एनीथिंग बाहर, इतना नहीं दिख रहा था बट आई थिंक इट्स अ गुड डे। आई एम एट मेट्रो स्टेशन एंड आज फास्ट भी है मेरा, वो मैं सर्वाइव कर सकूँ। बहुत डिफिकल्ट होता है फास्ट के साथ कॉलेज जाना, ड्रेन आउट ऑफ एनर्जी, बट ठीक है मैनेज कर लेंगे। लाइक मैं तो सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड डे का ही रखती हूँ, लास्ट टाइम रखा था फुल 7 डेज़ का, इधर अम्मी ने मना कर दिया बट इट्स फाइन। आज से हम चारों ही रखते हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड, फर्स्ट एंड लास्ट डे। मेट्रो आ गई, जल्दी आ गई, इतना टाइम नहीं लगा। घर भी पहुँच गई, एक बार ऑलमोस्ट पहुँचने वाले। कॉलेज में बिल्कुल भी रिकॉर्ड करने का टाइम नहीं मिला, लाइक बिल्कुल कट टू कट टाइम था एंड आई फॉरगॉट ऑल्सो कि मुझे रिकॉर्ड करना है। जस्ट रीच द मेट्रो स्टेशन, यहाँ से 10 मिनट का वॉकिंग है एंड आई हैव टू गो बाय वॉक। कोई है नहीं घर पे कि मैं बना सके, तो भूख भी लगी है। आई मीट एट होम, जस्ट रीच्ड होम एंड आई एम सो डैम टायर्ड। बड़े दिनों बाद फास्ट रखा है ना, लास्ट टाइम तो आई डिड फॉर 9 days, एक जब पूरी होता है 1 साल पहले, फिर मम्मा डिड नॉट अलाउ मी टू डू इट, जाके खाऊंगी। So thank you for watching till here and I end the video here. It's quite long. I don't think, it's quite long, 8 minutes, 8-9 minutes. And thank you for watching till here. I'll keep you guys posted and see you in the next one, the travel series. I have one more travel vlogs coming out. The MP one has just finished and today, and now the travel vlogs of that will start. Puducherry and Chennai, and mostly of Puducherry because we did not visit Chennai, we did not get time at all. So you enjoy the Chennai series and I'll see you guys later. Bye.